हेलो दोस्तों, ये अपने घर में इस्तेमाल होने वाली आटा चक्की है और इसमें कंकर फंस गया था जिसकी वजह से दाने नीचे नहीं जा रहे थे। आप देख सकते हो ये जो काले काले दिख रहे हैं वो कंकर के टुकड़े हैं जिसके वजह से आटा चक्की बंद हो गई थी। इसमें अभी भी कंकर फंसा हुआ है इसलिए दाने नीचे नहीं जा रहे हैं। तो इसको हमें खोल के देखना पड़ेगा कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। तो चलो दोस्तों इसको खोल लेते हैं। ऐसा जब भी प्रॉब्लम होता है तो इसे खोलने के लिए ऊपर से ही खोलना होता है। दाने वाला ट्रे खोलने से पहले उसमें ये सारे दाने निकाल लेने हैं और दाने निकालने के बाद ये ट्रे के बाजू में 4 स्क्रू होते हैं, उसको खोल के हमें ट्रे को बाहर निकालना होगा। तो मैं इन्हें खोल लेता हूँ। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को भी लाइक कर लेना। मैं अपने चैनल पे ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहता हूँ। इन स्क्रूज को खोलने के बाद हमें ये ट्रे बाहर निकालना होगा। इसे खोलने के लिए इसके नीचे कुछ डाल के इसको ऊपर खींचना होगा, तभी ये ट्रे बाहर आ जाएगा। दोस्तों वैसे तो एक हाथ में मोबाइल पकड़ा हुआ है और एक हाथ से मुझे ट्रे बाहर निकालना थोड़ा मुश्किल जा रहा है। आप अगर दोनों साइड से इसके नीचे कुछ डाल के ऊपर खींचते हो तो तुरंत ट्रे बाहर आ जाता है। ट्रे को बाहर निकालते समय याद रखें कि इसके नीचे सेंसर्स की वायर होती है, वो टूट ना जाए। ये जो आपको दिख रहा है ये पूरा मोटर के ऊपर आटा जमा हो गया है और जहाँ आपको दाने दिख रहे हैं वहाँ पे आपका एंट्री पॉइंट है। यहाँ से आपके दाने ड्रम में आते हैं पीसने के लिए। और जो भी कंकर या कुछ बड़ी चीज़ होती है वो यहीं पे फंस जाती है, इसकी वजह से दाने ड्रम में नहीं आ पाते हैं। इसी को अच्छे तरह से क्लीन करना है, तो उसके अंदर जो भी होगा वो सब बाहर निकालना होगा। तो मैं इसे अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ। आपको फिर इसके अंदर मोटर का शाफ्ट भी दिखाई देगा। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने जैसे ब्लेड घुमाया, ब्लेड तो फ्री घूम रहा है, फिर भी दाने का जो प्रॉब्लम आ रहा था वो इस पट्टी के वजह से आ रहा था। ये पट्टी ऑटोमेटिकली काम करती है, ये थोड़े थोड़े दाने ड्रम के अंदर छोड़ती है। अब मैं इसे पूरा क्लीन करने के लिए चालू करूँगा। चालू करने से ये अपने आप क्लीन हो जाएगा। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जैसे मैंने इसको चालू किया ये पूरा क्लीन हो गया है। आपके आटा चक्की के साथ भी कभी ऐसा हो जाए तो आपको यही प्रोसेस फॉलो करना है, जिससे कि आपकी आटा चक्की ठीक हो जाएगी। और जैसे ही मोटर को ऑफ करता हूँ वैसे ही आपको पट्टी की आवाज़ सुनाई दे रही होगी। इसका मतलब कि अपना पट्टी वाला सिस्टम भी सही से काम कर रहा है। और मोटर बंद होने के बाद भी अभी भी शाफ्ट घूम रहा है, इसका मतलब शाफ्ट भी पूरा फ्री है। अगर ये सारे पॉइंट सही है तो आपकी आटा चक्की सही हो गई है। इसमें अब ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब खोला ही है तो ये पूरा क्लीन कर लेते हैं। मोटर के ऊपर से सब डस्ट या आटा को निकाल लेंगे। वैसे तो आटा चक्की में ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम आती नहीं है, आया तो भी कंट्रोलर का प्रॉब्लम होता है या दाना नीचे नहीं जाता है और कभी कभी मोटर लोड पे आने की वजह से मोटर ही जल जाता है। किसी भी आटा चक्की में 2 HP का मोटर लगा होता है, सिंगल फेज वाला। सारा कुछ क्लीन करने के बाद इसे चालू करके देखेंगे हम।
अब ट्रे को फिट करेंगे और उसमें दाना डाल के चेक करेंगे कि इसके दाने सही से नीचे जा रहे हैं या नहीं है। दोस्तों मैंने ट्रे को फिट कर दिया है। बाकी भी सारा कुछ जो जो निकाला था वो सब लगा देता हूँ। यहाँ पे एक सिलेक्शन स्विच होता है, उसको भी चेक कर लेता हूँ। चलो दोस्तों अब दाने डाल के इसको चेक करते हैं।